हेलो दोस्तों, क्या हाल है। मेरा नाम है जॉनी। आप देख रहे हैं जॉनी टेक थेरेपी। स्वागत है आपका अपनी एक और नई वीडियो में। और भाई आज अपने पास है एक होम थिएटर। तो भाई मैं 2.1 ढूंढ रहा था, लेकिन थोड़ी प्राइस रेंज देख कर मैंने 5.1 मंगा लिया। और ये है जेब्रॉनिक्स का 5.1 स्पीकर्स और मॉडल का नेम है ट्विस्ट 5। तो भाई मैंने ये खरीदे थे 2700 रुपये के। और अभी मैंने फ्लिपकार्ट पे इसका प्राइस चेक करा है, तो भाई ये अपना 3300 रुपीज़ का हो रखा है कि ये 90 वॉट्स का है। और प्राइस के हिसाब से देखा जाए भाई 90 वॉट मेरे को तो सही लगा काफ़ी। तो इसमें तो यार देखो बाकी तो कुछ है ही नहीं, वही अपना ब्लूटूथ मिल जाएगा और अपनी ऑक्स केबल लग जाएगी। और ये बॉक्स पे कुछ ऐसी फ़ोटोज़ हैं। अपना अनबॉक्सिंग स्टार्ट करते हैं। तो भाई अब ना एक बार साउंड टेस्ट कर लेते हैं इन स्पीकर्स का, ठीक है। और जो ऑनेस्ट ओपिनियन होगा वो बता दूंगा मैं आपको, ठीक है। तो भाई NCS से एक गाना प्ले कर रहे हैं। वॉल्यूम अभी 40 में है। कौन बाप फोन करे जा रहे इतनी देर से। और अब ये मैक्स वॉल्यूम है। तो भाई अपने टेस्ट का लास्ट सॉन्ग प्ले कर लेते हैं और इसके बाद मैं आपको बताऊंगा भाई कैसा है ये स्पीकर। तो भाई जैसे मैंने आपको बताया था कि इसका प्राइस है, मतलब मैंने लिया 2700 का, ठीक है। लेकिन और अब इसका प्राइस हो चुका है 3300। और जिस तरह की साउंड है ना, तो भाई देखो मैं रिकमेंड तो नहीं करना चाहूँगा किसी भी इंसान को। उससे बढ़िया मीवी का जो आता है ना S60, आप वो खरीद लो। बढ़िया साउंड, मतलब क्वालिटी की बेस मिलेगी। इसकी बेस पता है कैसी है, ऐसे फटी फटी बेस है इसकी। और दिखने में ठीक ठाक, हल्के से ठीक ठाक लगते हैं। वह असली में देखोगे ना तो भाई बहुत ही बुरे लग रहे हैं। मेरे को तो भाई बिल्कुल अच्छे नहीं लगे। मतलब इतने, अगर ये 1100-1200 के हो ना, मैं तब भी रिकमेंड नहीं करता इसे। साउंड तो यार बहुत ही गंदी है इसकी। अब भाई कई लोग बोलेंगे इतने में इतना ही मिलता है, तो भाई अब और दूसरे भी ऑप्शन आ चुके हैं ये अपनी ये भाई 3300 में। और वो वाला साउंड बार तो सस्ता ही मिल जाता है कई बार ऑफर्स पे। और ऊपर से भाई सेकेंड हैंड साउंड बार ले लोगे तो और भी बढ़िया है। वो देख रहे हो 3-3 हज़ार 4-4 हज़ार के मिल जाते हैं अभी GO 900, अगर कोई पुराना बेच रहा हूँ। तो भाई यार इतना ही था।
सही बताऊँ तो बिल्कुल मज़ा नहीं आया, बहुत डिसअपॉइंटिंग प्रोडक्ट है, एक नंबर का वाहियात प्रोडक्ट है, बिल्कुल घटिया। तो भाई एक बात बोलना चाहूँगा सबको, भाई फ्लिपकार्ट पे कितनी अच्छी रेटिंग हो या फिर कुछ हो, ठीक है, ये प्रोडक्ट भाई जो असली म्यूज़िक लवर और मूवी लवर है ना, उनके लिए बिल्कुल भी नहीं है भाई। और इस चक्कर में मत पड़ना कि ये 5.1 है, ठीक है, और इतने में मिल रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है। कोई अच्छा सा 2.1 ले लो, LG का भी आता है, तुमने देखा होगा, एक रेड कलर का होता है, ऑरेंज कलर का भी होता है उसमें, मेरे को मॉडल नंबर याद नहीं है। और अपने FND के आते हैं 2.1। मतलब भाई इस चक्कर में पड़ना ही मत, ठीक है। जेब्रॉनिक्स के साउंड बार खरीद लो, वो अच्छे हैं, लेकिन जहाँ तक मेरे को याद है, इनके ना बहुत पहले भी मैंने एक स्पीकर खरीदा था, उस टाइम वीडियो नहीं बनाई थी मैंने, उनकी क्वालिटी भी ऐसी ऐसी थी। तो कोई इम्प्रूवमेंट नहीं है भाई, इस एरिया में कोई इम्प्रूवमेंट नहीं है इनकी। तो आप अपने पैसे बचा सकते हैं यार, इग्नोर कर सकते हैं, मैं बिल्कुल रिकमेंड नहीं करता भाई। और भाई जिसको बोलने गोवो से पैसे खाएं, गोवो से, जिसका जो मन करे बोलते रहना।